So chapter 2 is principles of management. Okay. So till now we had discussed about the contribution of Henry Fayol in the field of management. Okay. And Henry Fayol has given the 14 principles of management. Okay. And today we will discuss about the second management thinker who worked in the field of management and who has given the principles and techniques of scientific management. Okay. So his name is F. W. Taylor, Frederick Winslow Taylor. Frederick Winslow Taylor. Okay. So he is known as the father of scientific management or founder of scientific management. Okay. Whom do we consider the father of scientific management? The answer is F. W. Taylor. ठीक है, okay. So he was an American. He was a mechanical engineer. Okay, and he was born on 20th March 1856. Okay, and he died in 1915. Okay, ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है तो आपको ये याद करना जरूरी है, ठीक है ना? Then he wrote some books and articles also. Okay, like he wrote the book The Principles of Scientific Management. Okay, The Shop Floor. Okay, and not for a genius but for the average man. ये इसकी एक और किताब है ना? तो कुछ बुक्स के नाम आपको पता होना चाहिए, ठीक है? अच्छा. So now there is some difference between the principles given by Henry Fayol and F. W. Taylor. Okay. So Henry Fayol has focused on the administrative or management, whereas F. W. Taylor has focused on the working of the workers. यानी कि F. W. Taylor ने focus किया है workers के काम करने के ऊपर. Factory में actual shop floor में किस तरह से काम होगा, वहाँ focus किया है ना? जबकि हेनरी फेयोल ने जो है फोकस किया था मैनेजमेंट के ऊपर, टॉप मैनेजमेंट, मिडिल मैनेजमेंट और अपर लेवल के जो है वो किस तरह से काम को करेंगे और एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस को अचीव करेंगे. ठीक हो गया, ओके. अच्छा, अब इसमें आएंगे आपके पास दो तरह के, इसमें आपके पास क्वेश्चन आएंगे, है ना? सो द कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एफ डब्ल्यू टेलर वी कैन डिवाइड इन टू पार्ट्स. फर्स्ट इज द प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट. First is the principles of scientific management and second is the techniques of scientific management. So these two are different things. Okay, so today we will first discuss the principles of scientific management. ठीक है, given by F. W. Taylor. ठीक. Principles of scientific management. There are four principles of scientific management given by Taylor. Okay, first is the science, not rule of thumb. This is the first principle. Okay, so this principle states that if the management wants to get a work done, okay, then the work should be based on the scientific analysis. The work should not be based on the rule of thumb. Rule of thumb means on the basis of intuition, on the basis of personal judgment, or on the basis of hit and trial method. Okay. यानी कि F. W. Taylor ने कहा कि अगर कोई काम करवाना है अपने वर्कर्स या employees से, उस काम के पीछे कुछ साइंटिफिक एनालिसिस होना चाहिए, तब जाकर के वो काम सही तरीके से हो पाएगा, है ना? और ये जो हम काम करवा रहे हैं अपने वर्कर्स से, ये पर्सनल जजमेंट के बेस पे नहीं होगा, ये इंट्यूशन के बेस पे नहीं होगा, या हिट एंड ट्रायल बेसिस पे नहीं होगा. सो इन दिस केस इन द फर्स्ट प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट टेलर हैज सेड दैट द मैनेजमेंट शुड ट्राई टू डेवलप वन बेस्ट पॉसिबल वे to perform a task
which is based on the scientific analysis and not based on the intuition, personal judgment and hit and trial method. ठीक है. Now second principle of scientific management is harmony, not discord. Okay. तो हार्मनी का मतलब होता है सामंजस्य, डिस्कॉर्ड का मतलब होता है कॉन्फ्लिक्ट, मतभेद. ओके. सो हियर एफ डब्ल्यू सेलर स्टेटेड दैट देयर शुड बी कंप्लीट हार्मनी बिटवीन द वर्कर्स एंड द मैनेजमेंट एंड देयर शुड नॉट बी द डिस्कॉर्ड और कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन द मैनेजमेंट एंड द वर्कर. बिकॉज इफ देयर इज द डिस्कॉर्ड और कॉन्फ्लिक्ट between the management and the worker, then this situation is not good for the enterprise. Okay. Both the workers and management should try to realize the importance of each other. Okay. They both try to maximize the profit of the organization. They both should feel that they are one family. And this is their organization in which they are doing the work. They should have the feeling of unity. They should have the feeling of cooperation. They should have the feeling of synchronization and coordination. Okay. So the workers and the management should try to realize the importance of each other. So for this, they should try to maximize the profit and to grow the organization. And for this, what the worker could do? The worker should do hard work, smart work, with full dedication, okay, to have the maximum output. Whereas, if the company generates more and more profits, then the management should give the bonus or part of profits to the workers and other employees also. Okay? इसका मतलब क्या है? कि worker और management है किसी भी enterprise में, एक मैनेजमेंट है जो पॉलिसी बनाएगा, प्लान्स को बनाएगा, लेकिन एक्चुअल में काम कौन करेगा? एक एम्प्लॉईज है और जो वर्कर है, है ना? तो इन दोनों के बीच में क्या होना चाहिए? देयर शुड बी द हार्मनी, सामंजस्य, एक दूसरे की इंपॉर्टेंस को समझना चाहिए एक दूसरे को, ठीक है ना? दोनों में ये फील होना चाहिए कि हम एक फैमिली का पार्ट है, है ना? और जहां पे हम काम कर रहे हैं ये हमारी एंटरप्राइज है. दोनों को चाहिए कि वो उसको ग्रो करने के लिए साथ मिलकर के काम करें, है ना? तो यहां पे जो एम्प्लॉइज हैं, वर्कर्स हैं, उनको चाहिए कि वो हार्ड वर्क को शो करें, पूरे डेडिकेशन के साथ में काम को करें, ठीक है ना? और अच्छा आउटपुट दें. और मैनेजमेंट को भी चाहिए कि जब वर्कर इतना अच्छा काम कर रहा है और जब प्रॉफिट ज्यादा हो रहा है किसी भी इंटरप्राइज को, तो प्रॉफिट का कुछ हिस्सा जो है अपने वर्कर्स और एम्प्लॉइज में बांट दें, ताकि वो जो वर्कर्स हैं और जो एम्प्लॉइज हैं वो भी कॉन्फिडेंट फील करें और मोटिवेटेड फील करें. हार्मनी नॉट डिस्कॉर्ड, सिंपल सी बात है ना? थर्ड इज कोऑपरेशन नॉट इंडिविजुअलिज्म. ओके. सो दिस थर्ड प्रिंसिपल ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट इज द एक्सटेंशन ऑफ द सेकंड प्रिंसिपल. इसी से मिलता जुलता है इसी के आई के बाद इसमें कही गई है. इसमें कह रहा है अगेन दैट बोथ द मैनेजमेंट एंड वर्कर शुड रियलाइज द इंपॉर्टेंस ऑफ ईच अदर. बट व्हाट हैपेंस इन एनी ऑर्गेनाइजेशन, इट इज सीन दैट द वर्कर फील दैट द मैनेजमेंट इज एक्सप्लॉइटिंग देम. Okay, and the management feels that the workers and employees are not doing their work properly. Okay, so it is a negative attitude of both towards each other. So there is a need of mental revolution. There is a need of mental revolution. So mental revolution means to develop a positive attitude in the mind of worker and management for each other. दोनों के दिमाग में ये नेगेटिव भावना नहीं चाहिए, ठीक है? वर्कर को लगता है कि मैनेजर हमसे ज्यादा काम करवा रहा है ना, हमको एक्सप्लॉइट कर रहा है, जबकि मैनेजमेंट को लगता है कि वर्कर ठीक तरह से काम नहीं कर रहा, ठीक है ना? तो ये एक नेगेटिव एटीट्यूड है ना, और इस नेगेटिव एटीट्यूड को चेंज करने की जरूरत है पॉजिटिव एटीट्यूड में, है ना? ताकि वर्कर एंड मैनेजमेंट एक दूसरे
इंपॉर्टेंस को समझ पाए, ठीक। और उसी को हम कहते हैं मेंटल रिवोल्यूशन, की जो नेगेटिव एटीट्यूड है एक जगह की उसको पॉजिटिव वे में उसको चेंज किया जाए, ठीक है ना। ओके, सो इन दिस रिगार्ड व्हाट द वर्कर्स एंड मैनेजमेंट शुड डू, द वर्कर्स शुड बी ट्रीटेड एज अ पार्ट ऑफ मैनेजमेंट, द मैनेजमेंट शुड ट्राई टू वेलकम एंड एप्रिशिएट द सजेशंस ऑफ द वर्कर्स, एंड इफ द सजेशन ऑफ एनी वर्कर सीम्स फ्रूटफुल और प्रोडक्टिव टू द एंटरप्राइज देन द वर्कर शुड बी अवॉर्डेड बाय द मैनेजमेंट। एट द सेम टाइम द वर्कर शुड नॉट गो ऑन स्ट्राइक और दे शुड नॉट मेक अननेसेसरी डिमांड फ्रॉम द मैनेजमेंट। ओके, यानी इसका मतलब क्या है कि वर्कर को चाहिए कि वो स्ट्राइक में ना जाए और अननेसेसरी अनावश्यक जो डिमांड है वो मैनेजमेंट से ना करे, है ना। अनावश्यक डिमांड का मतलब क्या है कि भाई कंपनी को प्रॉफिट नहीं हुआ लेकिन बोनस की डिमांड कर रहे हैं, कंपनी कहां से ये तो बोनस जब उसके पास में उतना प्रॉफिट ही नहीं है, वो जनरेट कम हुआ इस साल, है ना। और मैनेजमेंट को चाहिए कि वो अपने वर्कर्स और एम्प्लॉयज के सुझाव हैं उनको वेलकम करे, है ना। और अगर किसी वर्कर या एम्प्लॉय के द्वारा दिया गया सुझाव अगर एंटरप्राइज के लिए अच्छा साबित होता है उस वर्कर को उस एम्प्लॉय को इनाम दिया जाना चाहिए, है ना। इसको हम कहते हैं कोऑपरेशन, नॉट इंडिविजुअल, केवल मैं हम सब मिलकर एक काम करेंगे, है ना। ओके, लास्ट प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट इज this development of each and every individual to his or her fullest prosperity and efficiency. So this principle states that the growth of any organization depends on its employees. Okay, the more the employee is skillful, more the employee is knowledgeable, talented, then the organization will grow more and more. Okay. So, in order to grow, what the enterprise or management should do? The management should try to introduce best candidates or employees in their organization. For this, the management should select the employees based on a rigorous selection process. Okay, and when an employee is introduced in the organization, then these employees should given regular trainings. So that the employee may know how to work on the latest technology, ठीक है ना। इसका मतलब क्या है कि जब भी कोई ऑर्गेनाइजेशन चाहता है कि हमको ग्रो करना है, बहुत आगे बढ़ना है, ठीक है ना, उस केस में एंटरप्राइज को चाहिए, मैनेजमेंट को चाहिए कि वो बहुत ही अच्छे एम्प्लॉयज का चुनाव करे, है ना। और बहुत ही अच्छे एम्प्लॉयज का चुनाव कैसे होगा, एग्जाम्पल के लिए मेरी कंपनी मान लिया बात, है ना, अब मेरे पास में दो मार्केटिंग मैनेजर की पोस्ट खाली है, उसके बाद जिससे कि एम्प्लॉय को पता हो कि मार्केट में लेटेस्ट टेक्नोलॉजी कौन सी है और ठीक तरह से उस काम को फिर कर रहा है, ठीक है ना। ये हो गया आपका डेवलपमेंट, और फिर उसके बाद क्या होगा, डेवलपमेंट ऑफ ईच एंड एवरी इंडिविजुअल टू हिज और हर ग्रेटेस्ट प्रॉस्पेरिटी एंड एफिशिएंसी, है ना। तो हर एम्प्लॉय जो है वो बहुत ही प्रॉस्पर होगा, ग्रो करेगा, और साथ ही में एंटरप्राइज भी ग्रो करेगी और प्रॉस्पर करेगी, ठीक है। तो दीज आर द सिंपल, वेरी सिंपल फोर प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट given by F. W. Taylor. First is the science, not rule of thumb, है ना। कोई भी जो काम होगा उसके पीछे there will be the scientific study, scientific analysis, है ना। ये किसी के personal judgment के बेस पे नहीं होगा, है ना। मेरे दिमाग में आज ऐसा करना है, इस बेस पे नहीं होगा, है ना। Second is the harmony, not discord. Third is the cooperation, not individual. इन दोनों में से कह रहा है कि worker और management को एक दूसरे की importance को समझना चाहिए और साथ मिलकर क्या के काम करना चाहिए। एक फीलिंग होनी चाहिए, क्यूरिटी की फीलिंग होनी चाहिए, टीम स्पिरिट की फीलिंग होनी चाहिए, कोऑपरेशन, सिंक्रोनाइजेशन, इस तरह की फीलिंग जो है मैनेजमेंट और वर्कर के बीच में होनी चाहिए, है ना। और लास्ट कह रहा है कि अगर किसी एंटरप्राइज को अगर ग्रो करना है ना, तो उसको अच्छे एम्प्लॉय को सेट करना है
और अच्छे एम्प्लॉय को सिलेक्ट करने के बाद में उनको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में उनको ट्रेनिंग भी देनी है ताकि वो एम्प्लॉय ठीक से किसी काम को कर पाए, ठीक है ना। फोर प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट, ठीक है। इसमें लेबर्स को कुछ पूछना है वो पूछ सकते हैं।